अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम टू माय अनदर न्यू शॉर्ट व्लॉग। तो आज के व्लॉग में मैं अपने परिंदों के लिए लेकर आया हूँ एक पानी वाला कैन और खाने वाले बर्तन। ये मैं इसलिए लेकर आया हूँ क्योंकि एक तो आगे आ रही हैं गर्मियाँ, जिससे पानी ज़्यादा देर तक रहेगा, कभी-कभार मैं लेट भी हो जाता था और जिससे पानी उनका ख़त्म हो जाता था, तो इसलिए अब इसमें पानी काफ़ी टाइम तक रहेगा, मुझे इतनी टेंशन नहीं लगी रहेगी। और दाना दाना ये काफ़ी ज़्यादा हद तक नीचे गिरा देते थे, जिसकी वज़ह से काफ़ी ज़्यादा ज़ाया हो जाता था। तो इसकी वज़ह से मैं इनके लिए आज ये लेकर आया हूँ। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, ये कितने सही हैं, अब मैंने बाँध दिए इसे, बेहतर है। तो उम्मीद है आपको आज का व्लॉग अच्छा लगा होगा। अल्लाह हाफ़िज़।